इस चिड़िया को तो आप पहचानते ही होंगे। अरे ये गौरैया है, जिनकी चहचहाहट कभी सुनाई दिया करती थी। करीब पिछले 20 सालों में गौरैया आज एक इंडेंजर्ड स्पीसीज बनकर रह गई हैं। आज इनकी आबादी करीब 20% पे आ चुकी है। अगर ये साल में एक बार भी दिख जाएं, तो वो भी बड़ी बात ही होगी, खासकर शहरों में। अकॉर्डिंग टू IUCN, इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर, गौरैया को लीस्ट कंसर्न स्पीसीज में कैटेगराइज्ड किया जाता है। मतलब कि वो स्पीसीज जिनके बचाव पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया जाता है, जबकि ऐसे स्पीसीज पर हमें सबसे ज्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि गौरैया इकोलॉजिकल बैलेंस बनाए रखने में बहुत मदद करती है। गौरैया छोटे इंसेक्ट्स और कीड़ों को खाने का काम करके उनके पॉपुलेशन को एक सीमित दायरे में रखती है, जिससे प्लांट्स डिस्ट्रॉय होने से बच जाते हैं। इनके कम होने के कई सारे